ताज़ी और निष्पक्ष खबर। बस का किराया हुआ महंगा, जनता ने बदला अपना रुख और कहा सबका साथ सबका विकास। भाजपा के साथ जनता का प्यार। आपको बताते चलें कि नगर निकाय का चुनाव का माहौल चल रहा है। राजनीति की जुगलबंदी हो रही है। हर दिन चर्चाएं बढ़ रही है। जनता नगर निकाय चुनाव को लेकर प्रत्याशी को टटोल रही है और अपना समर्थन भारतीय जनता पार्टी को देने की बात कर रही है। कारण पूछने पर बताया कि भारतीय जनता पार्टी केंद्र से लेकर राज्य में अपनी सरकार बनाए हुए हैं और सरकार जनता के विश्वास पर उतर रही है। और यदि नगर निकाय चुनाव के दौरान अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी का बनाया जाए तो जनता की समस्या का समाधान आसानी से होगा। और सबसे बड़ी मुख्य समस्या सेलाकोई में कूड़ा घर बनी हुई है और कुछ प्रत्याशी शीशमवाड़ा कूड़ा घर को, जिससे सेलाकोई क्षेत्र में दुर्गंध की समस्या बनी हुई है और सांस लेने में बड़ी परेशानियों का सामना जनता को करना पड़ता है, का मुद्दा बनाकर वोट मांग रहे हैं। परंतु जनता अपना विश्वास जो अब तक अन्य प्रत्याशियों पर जता रही थी ने बदला अपना रुख। बताया बस ज्यादा लंबा सफर नहीं तय कर पाएगी, किराया हुआ महंगा तू की नोक पर बस। और जब मीडियाच ने जनता से पूछा तो जनता ने बताया कि पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष रहे थे जो लोग उस दौरान कूड़ा घर को नहीं हटा पाए। क्या नगर निकाय चुनाव जीतने के पश्चात अध्यक्ष बनने के बाद कूड़ा घर को कैसे हटा पाएंगे के कारण जनता का विश्वास टूटते दिखाई दिया। और जनता ने भारतीय जनता पार्टी प्रत्याशी जी, भगत जैसे कि सिंह आप चुनाव राठौड़ मैदान को में हैं नगर अध्यक्ष पद निकाय के लिए, चुनाव तो का आप अध्यक्ष के बनाने मुद्दे का क्या रहेंगे एकमात्र विकल्प बताया। सेना आइए प्रमुख? जानते हैं मैं भारतीय सेना विभाग का जनता पूर्व प्रधान पार्टी रह चुका हूँ। के यहाँ की प्रत्याशी क्या भगत समस्या सिंह है राठौड़ का क्या कहना और है। किस तरह से उनका निदान होगा, उससे मैं भली भांति वाकिफ हूँ। अच्छा, जो प्रमुख मुद्दे होंगे वो क्या होंगे जिसमें आप जो है जिसको सबसे पहले करना चाहेंगे? तो एक कूड़ा घर, शीशम बड़ा कूड़ा घर है, उससे नगर पंचायत के जो समस्त निवासी हैं उसकी बदबू से बहुत परेशान है। उस कूड़ा घर को यहाँ से हटाना मेरा प्रमुख मुद्दा है। अच्छा, उसके बाद आपको क्या समस्याएं नज़र आ रही हैं, जैसे कि आप घूम रहे हैं यहाँ पर जनता के बीच, जहाँ तक प्रमुख समस्याएं? उसमें जो हमारे माननीय विधायक जी वो लगे रहते हैं उसके, लेकिन कुछ समस्या ऐसी है कि वो यहाँ पे जो वर्तमान में सेला को एक औद्योगिक क्षेत्र है, जनसंख्या का घनत्व बहुत अधिक है, लाखों लोग यहाँ पे आवागमन होता है, फ्लोटिंग जनसंख्या है। उसमें सुरक्षा के दृष्टिकोण से एक तो सीसी कैमरे लगाना मेरी प्राथमिकता है। दूसरे, जितना इंडस्ट्री एरिया है, जब हमारी ये जो औद्योगिक क्षेत्र है इसकी जमीन का अधिग्रहण हुआ था, उस समय सरकार ने एक अवार्ड घोषित किया था कि उसमें हम स्थानीय लोगों को प्राथमिकता देंगे, लेकिन अवार्ड के अनुसार हमारे जो युवा हैं उनको उसका लाभ नहीं मिल सका। उस अवार्ड को लागू कराना मेरा ये भी एक प्रमुख मुद्दा है। अच्छा, जनता का कितना प्यार और आशीर्वाद मिल रहा है, कितना सहयोग मिल रहा है आपको, जैसे कि आप घूम रहे हैं? क्योंकि मैं तो एक जमीनी स्तर का कार्यकर्ता हूँ और लोगों के सेवा में दिन रात लगा रहता हूँ। वृद्धावस्था पेंशन लगाना, दूसरी सामाजिक योजनाओं का लाभ दिलाना, प्रधानमंत्री आवास दिलाना, जितने भी गवर्नमेंट की योजनाएं हैं उनको जन जन तक पहुंचाना, और माननीय विधायक जी का जो मार्गदर्शन है इसमें हमें मिलता रहता है। अच्छा, जैसे कि हर कोई जो भी उम्मीदवार है वह यही बात कर रहा है कि कूड़ा घर को यहाँ से हटाना प्राथमिकता रहेगी उनकी, तो कितना सच मानते हैं इसको कि नहीं, मतलब कोई कूड़ा घर इसको? जो है एक्चुअल मैं बताना चाहूँगा, ये कूड़ा घर सेलाकुई में स्थित नहीं है, वो ग्राम पंचायत शीशमबाड़ा में स्थित है, लेकिन उसका दुष्प्रभाव हमारे ऊपर पड़ रहा है, ये वास्तविकता है। अच्छा, जैसे कि आपके प्रतिद्वंदी भी चुनाव मैदान में है, तो कितना आप उनको जो है अपने मैं से श्रेष्ठ या अपने से कमतर नाप रहे हैं? प्रतिद्वंदी की जो बात है, पहली बात तो बताना चाहूँगा, आपको शायद मालूम भी होगा कि कांग्रेस ने भारतीय जनता पार्टी के भाई से यहाँ पे अपने प्रत्याशी नहीं उतारे, इवन देन एक भी वार्ड मेंबर का भी उन्होंने अपना सिंबल नहीं दिया है। तो कांग्रेस तो पहले ही मैदान रण छोड़ हो चुकी है, और जो उनके प्रत्याशी कुछ हैं वो, उनको मालूम है कि कांग्रेस के सिंबल पे उनको वोट नहीं मिलेगा, इसलिए वो अपना चेहरा बदल करके जनता के बीच में आ रखे हैं, और जनता के बीच में उन्होंने कोई धरातल का काम नहीं किया, मैं दावे के साथ कह सकता हूँ इस बात। और जो एक मैं मुख्य प्रतिद्वंदी नहीं कह सकता, प्रतिद्वंदी चार और भी हैं,
उनमें एक नाम वो भी है जो पूर्व जिला पंचायत यहाँ पर रहे, वो भी पूर्व प्रधान रहे, उनमें एक प्रत्याशी, वो कुछ नहीं कर सके। ना कूड़ा घर के मुद्दे पे वो सफल हुए, ना अन्य जो जन समस्या उनके निराकरण में उन्होंने कुछ करा। वो केवल बने और अपना निधि जो थी उसका उन्होंने दुरुपयोग किया। जनता से क्या अपील करना चाहेंगे आप लास्ट? जनता से अभी मैं अपील करना चाहूँगा कि वर्तमान में केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उत्तराखंड में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, और जो सबसे छोटी सरकार, तीसरी सरकार नगर पंचायत के रूप में बनेगी। जब तीनों सरकार मिलेंगी तो सेलागु के विकास में चार चांद लग जाएंगे, ऐसा मेरा मानना है। क्षेत्रीय विधायक जी का कितना समर्थन मिल रहा है आपको? हमारे जो विधायक जी यहाँ तो निरंतर प्रयास रहते हैं सेलागु में। अभी पिछले 5 साल के दौरान उन्होंने 10-12 करोड़ की सड़कें यहाँ पे बनवाई, टाइल रोड बनवाए, लाइट की व्यवस्था कराई। चुनाव में कितना सहयोग कर रहे हैं आप? नहीं, मेरा जो चुनाव है, मेरा जो मार्गदर्शन, उन्हीं के विधायक जी के मार्गदर्शन चुनाव हो रहा है। मेरी निजी राय नहीं, उन्हीं के संरक्षण में, उनके मार्गदर्शन में, उनकी लीडरशिप में इस सारा ये कार्यक्रम हो रहा है। और जो चुनाव का संचालन है वही हमारे मुख्य तो मार्गदर्शक हम है। ये माने कि सेलागु का विकास बेहतर हो सकता है अगर आप चुनाव जीतते हैं तो? जी हाँ, बेहतर होगा ही जब तीनों स्तर के जब लोग मिलेंगे, सबसे छोटे स्तर के, विधायिका के और सांसद के, तो निश्चित रूप से इसका विकास होगा।